हेलो फ्रेंड्स, कंपटीशन हर क्षेत्र में होता है, चाहे गवर्नमेंट जॉब हो, प्राइवेट जॉब हो या बिजनेस हो। आज हम बात करने जा रहे हैं बिजनेस में कंपटीशन। बिजनेस में कंपटीशन मुख्य रूप से प्रोडक्ट और रेट का होता है। अगर बात करें हम कंस्ट्रक्शन वर्क की, कंस्ट्रक्शन वर्क में कंपटीशन थोड़ा अत्यधिक होता है। इसमें कस्टमर कंफ्यूज हो जाता है क्योंकि कस्टमर को 10 तरह की रेटें सुनने को मिलती है और जाहिर सी बात है कंपटीशन के इस दौर में कस्टमर कम रेट वाले ठेकेदारों या कम रेट के कॉन्ट्रैक्टर से ही काम करवाना उचित समझता है। लेकिन जरा सोचिए, कम रेट वाला कॉन्ट्रैक्टर आपके कम रेट वाले कारीगर लाएगा, कम रेट वाले मजदूर लाएगा, कहीं ना कहीं वो मजदूर कारीगरों का शोषण करेगा और कहीं ना कहीं आपकी शुद्धता में भी कमियां नहीं। इसलिए आप सबसे हाथ जोड़ के निवेदन है कस्टमरों से कि आपको हमेशा इस कंपटीशन के इस दौर में कंस्ट्रक्शन वर्क करवाते समय मध्यम मार्ग की रास्ता अपनाना है, भगवान गौतम बुद्ध की तरह, और अपने काम को एक सुंदर सुशील रूप देना है।